श्री धर्मेंद्र यादव जी। धन्यवाद सभापति जी। सभापति जी, आपके माध्यम से पूरे देश के दलित समुदाय के लिए जो अन्याय अत्याचार हो रहा है और विशेषकर उत्तर प्रदेश के अंदर इस कदर अन्याय अत्याचार है सभापति जी कि एनसीआरबी के भी डेटा कह रहे हैं कि अगर कस्टोडियल डेथ सबसे ज्यादा किसी प्रदेश में है तो उत्तर प्रदेश के अंदर है। सभापति जी, अभी 31 तारीख को ईद के मौके पर मैं अपने संसदीय क्षेत्र आजमगढ़ में था, लोगों से ईद की मुबारकबाद दे रहा था। अचानक सूचना आती है कि हमारे संसदीय क्षेत्र आजमगढ़ के ही तरबा थाना के उमरी पट्टी के सनी कुमार नाम के एक 22 वर्षीय नौजवान जो दलित समुदाय से आते हैं, 3 दिन पहले से सभापति जी उन्हें थाने बैठा रखा था। न्यायालय का सीधा निर्देश है कि 24 घंटे के अंदर चालान होना चाहिए और मसला न्यायालय के सामने जाना चाहिए, न्यायालय फैसला लेगा। लेकिन सभापति जी, उत्तर प्रदेश के अंदर पुलिस तो न्यायालय से भी ऊपर हो गई है, पुलिस तो ईश्वर से भी ऊपर हो चुकी है कि पुलिस को कोई भी नियम कानून न्यायालय के मार्गदर्शन नहीं मानने। सभापति, केंद्र की क्या अकाउंटेबिलिटी है? सभापति जी, सनी की हत्या कर दी गई थाना तरवा के अंदर और सूचना क्या दी गई कि लोवर के नाड़े से फांसी लगा ली। सभापति जी, हत्या के बाद 3 किलोमीटर दूर पे गांव था, परिवार के किसी व्यक्ति को सूचना नहीं और उसके बाद सीधी डेड बॉडी मोर्चरी में पहुंचा दी जाती है और स्टोरी बना दी जाती है कि फांसी लगा ली। सभापति जी, आपके माध्यम से मेरी और सभापति जी, जब मैं मिला जाके मोर्चरी पे उनके परिवार से, आप भी अगर एकदम आप द्रवित हो जाएंगे। केवल 3 बहन भाई, अकेला अपने परिवार का बेटा, 2 बहनें बची हुई, 1 बहन उसमें से विकलांग, कोई भविष्य नहीं उस परिवार का बचा है। दोनों बहनें बिना शादी के, हमारी अपनी पार्टी की ओर से आदरणीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने भी कहा है उस परिवार को एक सदस्य को सरकारी नौकरी मिले, कम से कम सनी के परिवार को 1 करोड़ का मुआवजा मिले, ये हमारी मांग है। सभापति जी, एक चीज और मैं आपसे कहूंगा, मैंने कल भी 0 ओवर का नोटिस दिया तो बैलेटिंग में मेरा नाम है और दलित समुदाय से भी जुड़ा हुआ मेरा मुद्दा है। उत्तर प्रदेश के अंदर राज्यसभा के वरिष्ठ सांसद आदरणीय रामजीलाल सुमन के घर पर जिस कदर हमला हुआ है, जानलेवा उन पर हमला, सभापति जी उनकी सुरक्षा तो बढ़ाइए, दलितों की सुरक्षा भी नहीं बढ़ाओगे आप, श्री मुकेश सुरक्षा भी श्री आगे आपकी बात है।